दोस्तों, दुनिया के 3 ऐसे कुत्ते जिनको पालने पर सख्त पाबंदी लगी हुई है। इस लिस्ट पर नंबर 3 पर आते हैं पिटबुल। पिटबुल एक ऐसा कुत्ता है जिसको कई देशों में बैन करा हुआ है, लेकिन अगर इसकी सही तरीके से देखभाल की जाए तो ये बहुत अच्छा दोस्त भी साबित हो सकता है। इस लिस्ट पर नंबर 2 पर आते हैं रूटविलर। रूटविलर एक ऐसा कुत्ता है जिसको नए व्यक्ति और नए कुत्ते देखना पसंद नहीं है। अगर इसको अपने ऊपर किसी भी प्रकार के हमले का भाव होता है तो ये सीधा उस व्यक्ति पर टूट पड़ता है। नंबर 1 पर आते हैं जर्मनी शेफर्ड। जर्मनी शेफर्ड इंडिया में पुलिस कुत्ते के नाम से फेमस है और इसको केवल पुलिस वाले और आर्मी वाले ही रख सकते हैं। क्या आपके पास भी ये कुत्ता है? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।